Namaskar, Salam, Shashyakal, and a very good morning. Today, I, Swarna, with my fellow partners, welcome you all to the 8th edition of Azadi Ki Kahani, Angels Ki Zubani. जी हाँ, मैं मान्या अपने साथी एंजल्स के साथ आप सभी का आज़ादी की कहानी एंजल्स की जुबानी के 8वें संस्करण में स्वागत करती हूँ। दिस एडिशन इज बीइंग प्रेजेंटेड बाय स्पोर्टिंग एंजल्स एजुकेशन स्पेक्ट्रम एंड एएमजी भक्ति। इन द 8th एडिशन वी शैल बी कवरिंग इंडियाज फ्रीडम स्ट्रगल फ्रॉम 1919 टू 1947 अलोंग विद The emergence of nationalism in India. The national movement in India became more vigorous after the First World War. The anti-imperial policy of the new Russian government after the Russian Revolution of 1917 was also a major reason. The face of the nationalist movement from 1919 to 1947 is referred to as the Gandhian era since it was dominated by Mahatma Gandhi. But on the other hand, it is also known as the face of the revolutionaries. Like Satri नेताजी सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, बिस्मिल एंड मैनी अदर रिवोल्यूशनरीज डोमिनेटेड द नेशनलिस्ट मूवमेंट इन दिस इरा। फ्रेंड्स, मॉडर्न नेशनलिज्म इन यूरोप came to be associated with the formation of nation state. It also means a change in people's understanding of who they were, what defined their identity and sense of belonging. New symbols and icons, new ideas and songs forged new links and redefined the boundaries of communities. In most countries, the making of the new national identity was a long process. How did this consciousness emerge in India? 20 अगस्त 1917 ईस्वी में भारत के राज्य सचिव मॉन्टेस्क्यू ने हाउस ऑफ कॉमन्स में होने वाले राजनीतिक सुधारों के लिए ब्रिटिश नीतियां उद्घोषित की। भारतीय आतिवादी राष्ट्रवादियों तथा होम रूल समर्थकों के बढ़ते हुए दबावों के कारण ब्रिटिश सरकार को भारतीयों के लिए कुछ राजनीतिक छूट देने के मामलों पर विचार करना पड़ा। इस घोषणा के अनुसार ब्रिटिश सरकार की नीति थी प्रशासन के प्रत्येक क्षेत्र में भारतीयों का अधिक से अधिक सहयोग प्राप्त करना तथा स्वशासी संस्थाओं का क्रमिक विकास करना तथा विश्वसनीय सरकार का गठन था। इस घोषणा का महत्व ये है कि साम्राज्य का परिवर्तन राष्ट्रमंडल देशों में हो गया। फ्रेंड्स, मेनी ऑफ यू मस्ट बी वंडरिंग व्हाई ग्रोथ इन नेशनलिज्म इन कॉलोनीज इज लिंक्ड विद एंटी कॉलोनियल मूवमेंट। The answer to this question is, colonization affected people's freedom. Nationalist sentiments gripped colonized people during the process of struggle against imperial domination. The sense of oppression and exploitation became a common bond for people from different walks of life, and this resulted in the growth of nationalist ideals, thus growth of cause for nationalism in the colonies is linked to anti-colonial movement. The sense of being oppressed under the colonialism provided a shared bond that tied many different groups together. But each class and group felt the effects of colonialism differently. Their experiences were varied and their notions of freedom were not always the same. The Congress under Mahatma Gandhi tried to force these groups together within one movement. But the unity did not emerge
without conflict. Mahatma Gandhi returned to India in January 1915. As you know, he had come from South Africa, where he had successfully fought the racist regime with the noble mass of agitation, which he called Satyagraha. Mahatma Gandhi once said on Satyagraha, "It is sad of passive resistance that it is the weapon of the weak. But the power which is the subject of this article can be used only by the strong. The power is not passive resistance. Indeed, it calls for intense activity. The movement in South Africa was not passive but active." Satyagraha is not physical force. A satyagrahi does not inflict pain on the adversary. He does not seek his destruction. In the use of satyagraha, there is no ill will whatever. Satyagraha is pure soul force. Truth is the very substance of the soul. That is why this force is called satyagraha. The soul is informed with knowledge. In it burns the flame of love. Non-violence is the supreme dharma. It is certain that India cannot rival Britain or Europe in force of arms. The British worship the war god, and they can all of them become, as they are becoming, bearers of arms. Hundreds of millions in India can never carry arms. They have made the religion of non-violence their own. One star. After arriving in India, Mahatma Gandhi successfully organized various satyagrahas in various places. One. In 1917, he traveled Champaran in Bihar to inspire the peasants to struggle against the oppressive plantation system. One. Then in 1917, he organized satyagrahas for peasants of Khera district in Gujarat. Affected by crop failure and a plague epidemic, the peasants of Khera could not pay the revenue and were demanding that revenue collection be relaxed. In 1918, Mahatma Gandhi went to Ahmedabad to organize a satyagraha movement against cotton mill workers. सन 1917 ईस्वी में सर सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में क्रांतिकारी गतिविधियों की देखरेख के लिए समिति गठित की गई। इस समिति की सिफारिशों पर एनार्किकल रिवॉल्यूशनरी एक्ट 1919 अर्थात अराजकता तथा क्रांतिकारी अपराध विधेयक लागू किया गया। गांधी जी इन 1919 डिसाइडेड टू लॉन्च अ नेशन वाइड सत्याग्रह अगेंस्ट द प्रपोज्ड रॉलेट एक्ट। दिस एक्ट हैड बीन हरिडली पास through the Imperial Legislative Council despite the united opposition of the Indian members. It gave the government enormous powers to repress political activities and allowed detention of political prisoners without trial for 2 years. Mahatma Gandhi wanted non-violent civil disobedience against such unjust laws, which would start with a Hartal on 6th April. Rallies were organized in various cities. Workers sent on strike in railway workshops and shops closed down. Alarmed by the popular upsurge and scared that lines of communication such as railways and telegraph would be disrupted, the British administration decided to clamp down on nationalists. Leaders were picked up from Amritsar and Mahatma Gandhi was barred from entering Delhi. On 10th April, the police in Amritsar fired upon a peaceful procession, provoking widespread attack on banks
post offices and railway stations. Martial law was imposed and General Dyer took command. A large but unarmed crowd had gathered at Jallianwala Bagh in Amritsar on 13 April 1919 to protest against the arrest of the popular leaders Dr. Saifuddin Kichlu and Dr. Satyapal. It was a large open space enclosed on three sides by buildings with only one exit. General Dyer, the military commander of Amritsar, decided to terrorize the people of Amritsar into complete submission. He surrounded the Bagh with his army unit, closed the exit with his troops and ordered his men to shoot at the trapped crowd with rifles and machine guns. They fired till their ammunition was exhausted. जैसे जलियांवाला बाग की खबर फैली, उत्तर भारत सारे शहरों के लोग सड़कों पर उतरने लगे, हड़ताल होने लगी, पुलिस से मोर्चा करने लगे और सरकारी इमारतों पर हमला करने लगे। सरकार ने इन कांग्रेसियों को निर्ममता से कुचलने का रास्ता अपनाया। सरकार लोगों को अपमानित और आतंकित करना चाहती थी। सत्याग्रहियों को जमीन पर नाक रगड़ने के लिए, सड़क पर घिसक कर चलने के लिए और सारे साहबों को सलाम मारने के लिए मजबूर किया। लोगों में कोड़े मारे गए, गांव में बम बरसाए गए और महात्मा गांधी ने हिंसा फैलते हुए देख आंदोलन वापस ले लिया। भले ही रोलेट सत्याग्रह एक बहुत बड़ा आंदोलन था, लेकिन अभी भी वह मुख्य रूप से शहरों और कस्बों तक ही सीमित रहा। महात्मा गांधी पूरे भारत में और भी ज़्यादा जनाधार वाला आंदोलन खड़ा करना चाहते थे, लेकिन उनका मानना था कि हिंदू मुसलमानों को एक दूसरे के नज़दीक लाए बिना ऐसा कोई आंदोलन नहीं चलाया जा सकता। उन्हें लगता था कि खिलाफत का मुद्दा उठाकर वे दोनों समुदायों को नज़दीक ला सकते हैं। पहले विश्व युद्ध में ऑटोमन तुर्की की हार हो चुकी थी। इस आशय की अफवाहें फैली हुई थीं कि इस्लामिक विश्व के आध्यात्मिक नेता ऑटोमन सम्राट पर एक बहुत सख्त शांति संधि थोपी जाएगी। खलीफा की तात्कालिक शक्तियों की रक्षा के लिए मार्च 1919 में बम्बई में एक खिलाफत समिति का गठन किया गया था। मोहम्मद अली और शौकत अली बंधुओं के साथ साथ कई युवा मुस्लिम नेताओं ने इस मुद्दे पर संयुक्त जन कार्रवाई की संभावना तलाशने के लिए महात्मा गांधी के साथ चर्चा शुरू कर दी थी। सितंबर 1920 में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में महात्मा गांधी ने भी दूसरे नेताओं को इस बात पर राजी कर लिया कि खिलाफत आंदोलन के समर्थन और स्वराज के लिए एक असहयोग आंदोलन शुरू किया जाना चाहिए। ऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट बिगेन इन जनवरी 1921। वेरियस सोशल ग्रुप्स पार्टिसिपेटेड इन दिस मूवमेंट, ईच विद इट्स ओन स्पेसिफिक एस्पिरेशन, ऑल ऑफ देम टू द कॉल ऑफ स्वराज, बट द टर्म मीन डिफरेंट थिंग्स टू डिफरेंट पीपल। द मूवमेंट स्टार्टेड विद द मिडिल क्लास पार्टिसिपेशन इन सिटीज। थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स लेफ्ट गवर्नमेंट कंट्रोल्ड स्कूल्स एंड कॉलेजेस। Headmasters and teachers resigned. Lawyers gave up their legal practices. The council elections were boycotted in most of the provinces except Madras, where the Justice Party, the party of non-Brahmins, felt that entering the council way was one of gaining power, something that usually only Brahmins had access to. The effects of non-cooperation on the economic front was more dramatic. Foreign goods were boycotted, liquor shops picketed, and foreign clothes burnt in huge bonfires. The import of foreign cloth hard between 1921 and 1922, its value dropping from 102 crore to 57 crore. In many places, merchants and traders refused to trade in foreign goods or finance foreign trade. As the boycott movement spread, the people began discarding imported cloth and wearing only Indian ones. Production of Indian textile mills and handlooms went up. But this movement in cities gradually slowed down for a variety of reasons. The khadi cloth was often more expensive than mass-produced mill cloth, and poor people could not afford to buy it. How then could they boycott mill cloth for too long? Similarly, the boycott of British institutions posed a problem. For the movement to be successful, alternative Indian institutions had to be set up so that they could use in place of British ones. These were slow to come up, so students and teachers began trickling back to government schools, and lawyers joined back in government court. From the cities, the non-cooperation movement spread in the countryside. It grew to in the struggles of peasants and tribals, which were developing in the different parts of India in the years after war. In Awadh, peasants were led by Baba Ramchand, a
a sannyasi who had earlier been to Fiji as an indentured laborer. The movement here was against talukdars and landlords who demanded from peasants high rents and other varieties of cesses. Peasants had to do begar and work at landlord's farm without any payment. As tenants, they had no security of tenure, being regularly evicted so that they could acquire no right over the leased land. The peasant movement demanded reduction of revenue, abolition of begar, and social boycott of oppressive landlords. In many places, Nai Dhobi Bands were organized by panchayats to deprive landlords of the services of even barbers and washermen. In June 1920, Jawaharlal Nehru began going around the villages in Awadh, talking to the villagers and trying to understand their grievances. By October, the Awadh Kisan Sabha was set up, headed by Jawaharlal Nehru, Baba Ramchandra and a few others. Within a month, over 300 branches had been set up in the villages around the region. So when the non-cooperation movement began the following year, the effort of the Congress was to integrate the Awadh peasant struggle into the wider struggle. The peasant movement, however, developed in form that Congress leadership was unhappy with. As the movement spread in 1921, the houses of talukdars and merchants were attacked. Bazaars were looted and grains hoarded were taken over. In many places, local leaders told peasants that Gandhiji had declared that no taxes were to be paid and land was to be redistributed among the poor. The name of the Mahatma was being invoked to sanction all action and aspiration. Tribal peasants interpreted the message of Mahatma Gandhi and the idea of Swaraj in yet another way. In the Gudam Hills of Andhra Pradesh, for instance, a militant guerrilla movement spread in the early 1920s. Not a form of struggle that the Congress could approve. Here, as in other forest regions, the colonial government had closed large forest areas, preventing people from entering the forest to graze their cattle or to collect fuel wood and fruits. This enraged the hill people. Not only were their livelihoods affected, but they felt that their traditional rights were being denied. When the government began forcing them to contribute begar for road building, the hill people revolted. The person who came to lead them was an interesting figure. Alluri Sitaram Raju claimed that he had a variety of special powers. He could make correct astrological prediction and heal people, and he could survive even bullet shots. Captivated by Raju, the rebels proclaimed that he was an incarnation of God. Raju talked of the greatness of Mahatma Gandhi, said he was inspired by non-cooperation movement and persuaded people to wear khadi and give up drinking, but at the same time he asserted that India could be liberated only by the use of force, not non-violence. The Gudam rebels attacked police stations, attempted to kill British officials and carried on guerrilla warfare for achieving Swaraj. Raju was captured and executed in 1924 and over time became a folk hero. Jawaharlal Nehru voted in Sarvepalli Gopal. On 6 January 1921, the police in United Provinces fired at peasants near Rai Bareilly. Jawaharlal Nehru wanted to go to the place of firing, but was stopped by the police. Agitated and angry, Nehru addressed the peasants who gathered around him. This is how he later described the meeting. They behaved as brave men, calm and unruffled in the face of danger. I do not know how they felt, but I know what my feelings were. For a moment, my blood was up. Non-violence was almost forgotten, but for a moment only. The thought of the great leader who, by God's goodness, has been sent to lead us to victory came to me, and I saw the kisans seated and standing near me, less excited,
more peaceful than I was, and the moment of weakness passed. I spoke to them in all humility on non-violence. I needed the lesson more than they, and they needed me, and peacefully dispersed. महात्मा गांधी के विचारों और स्वराज की अवधारणा के बारे में मजदूरों की अपनी अपनी समझ थी। असम के बागानी मजदूरों के लिए आज़ादी का मतलब ये था कि वे जब चाहें उस चार दीवारी को छोड़कर आ जा सके जिसमें उन्हें बंद करके रखा गया था। उनके लिए आज़ादी का मतलब ये था कि वे अपने गांव से संपर्क बनाए रख पाएँ। 1859 में इनलैंड एमिग्रेशन एक्ट के तहत बागानों के मजदूरों को बिना इजाज़त बाहर जाने की छूट नहीं होती थी और यह इजाज़त उन्हें विरले ही कभी मिलती थी। जब उन्होंने असहयोग आंदोलन के बारे में सुना तो हज़ारों मजदूर अपने अधिकारियों की अवहेलना करने लगे। उन्होंने बागान छोड़ दिए और अपने घर को चल दिए। उनको लगता था कि अब गांधी राज आ रहा है, इसीलिए अब तो हर एक को गांव में ज़मीन मिल जाएगी। लेकिन वह अपनी मंजिल पर नहीं पहुंच पाए। रेलवे और स्टीमरों की हड़ताल के कारण वे रास्ते में ही फंसे रह गए। उन्हें पुलिस ने पकड़ लिया और उनकी बुरी तरह पिटाई हुई। आंदोलन अपेक्षाओं और दृष्टियों को कांग्रेस के कार्यक्रम में परिभाषित नहीं किया गया था। उन्होंने तो स्वराज शब्द के अपने अपने हिसाब से अलग मतलब निकाल लिए थे। उनके लिए यह युग का द्योतक था कि सारे कष्ट और सारी मुसीबतें खत्म हो जाएंगी। फिर भी जब आदिवासियों ने महात्मा गांधी के नाम के नारे लगाए और स्वतंत्र भारत की हुंकार भरी तो वे सब अखिल भारतीय आंदोलन से जुड़े स्तर पर जुड़े हुए थे। महात्मा गांधी का नाम लेकर काम करते थे या अपने आंदोलन को कांग्रेसों के आंदोलन से जोड़कर देखते थे तो वे वास्तव में एक आंदोलन का अंग बन जाते थे जो उनके इलाके तक सीमित नहीं था। इन फरवरी 1922 महात्मा गांधी डिसाइडेड टू विथड्रॉ द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। ही फेल्ट दैट द मूवमेंट वॉज वायलेंट इन मैनी प्लेसेस एंड द सत्याग्रहीज वुड बी नीडेड टू प्रॉपरली ट्रेन एंड एज दे वुड बी रेडी फॉर मास स्ट्रगल। Within the Congress, some leaders were by now tired of mass struggle and wanted to participate in election to the provincial council that had been set up by the Government of India Act of 1919. They felt that it was important to oppose British policies within the council, argue for reform, and also demonstrate that these councils were not truly democratic. Chittaranjan Das Thakur and Motilal Nehru formed the Swaraj Party within the Congress to argue for a return to a council politics. But younger leaders like Jawaharlal Nehru and Subhash Chandra Bose pressed for more radical mass agitation and for full independence. In such a situation of internal debate and dissension, two factors again shaped Indian politics towards the late 1920s. The first was the effect of worldwide economic depression. Agricultural prices began to fall from 1926 and declined in 1930. As the demand for agriculture goods fell and export declined, peasants found it difficult to pay their revenue and sell their harvest. So by 1930, the countryside was in turmoil. Against this background, the new Tory government constituted a statutory commission under Sir John Simon. Set up in response to the nationalist movement, the commission was to look into the functioning of the constitutional system in India and suggest changes. The problem was that the commission did not have a single Indian member. They were all British. When the Simon Commission arrived in India in the year 1928, it was greeted with the slogan, "Simon go back." All parties including Congress and Muslim League participated in the demonstration. In an effort to win them over, the Viceroy Lord Irvine announced in 1929 a vague offer of dominion status for India in an unspecified future and a roundtable conference to discuss the future constitution. The radical within the Congress led by Jawaharlal Nehru and Subhash Chandra Bose become more assertive. The liberals and moderates who were proposing a constitutional system within the framework of British dominion gradually lost their influence. In December 1929, under the presidency of Jawaharlal Nehru, the Lahore Congress formalized a demand of Purna Swaraj. It was declared that 26 January 1930 would be celebrated as the Independence Day, when people were to take a pledge to struggle for complete independence.
but the celebrations attracted very little attention. So Mahatma Gandhi had to find a way to relate this abstract idea of freedom to more concrete issues of everyday life. गांधी को नमक एक शक्तिशाली प्रतीक दिखाई दिया। 31 जनवरी 1930 को उन्होंने वॉयसर एडविन को एक खत लिखा। इस खत में उन्होंने 11 मांगों का उल्लेख किया। इनमें से कुछ सामान्य मांगे थी और कुछ उद्योगपतियों से लेकर किसानों तक विभिन्न तबकों से जुड़ी हुई थी। महात्मा गांधी इन मांगों के जरिए समाज के सभी वर्गों को एक साथ जोड़ना चाहते थे ताकि वह सब उनके अभियान में शामिल हो सके। इसमें महत्वपूर्ण नमक कर को खत्म करने के बारे में थी। नमक जो अमीर गरीब दोनों द्वारा ही इस्तेमाल में लाया जाता था, नमक जो भोजन का अभिन्न हिस्सा था, इसलिए नमक पर कर और उसके उत्पादन पर सरकारी इजारेदारी को महात्मा गांधी ने ब्रिटिश शासन का सबसे दमनकारी पहलू बताया। महात्मा गांधी का यह पत्र एक अल्टीमेटम की तरह था। उन्होंने कहा था कि अगर 11 मार्च तक उनकी मांगे नहीं मानी गई तो कांग्रेस सभी ने अवज्ञा आंदोलन छेड़ दे। इरविन झुकने के लिए तैयार नहीं था। फलस्वरूप महात्मा गांधी ने अपने 78 विश्वस्त वॉलंटियरों के साथ नमक यात्रा शुरू कर दी। यह यात्रा साबरमती में गांधी जी के आश्रम से 240 किलोमीटर दूर दांडी नामक गुजराती तटीय कस्बे में जाकर खत्म होनी थी। गांधी जी की टोली ने 24 दिनों तक हर रोज लगभग 10 मील का सफ़र तय किया। गांधी जी जहां भी रुकते हजारों लोग उन्हें सुनने आते थे। इन सभाओं में गांधी जी ने स्वराज का अर्थ स्पष्ट किया और आह्वान किया कि लोग अंग्रेजों की शांतिपूर्वक अवज्ञा करें, यानी अंग्रेजों का कहा ना माने। 6 अप्रैल को वह दांडी पहुँचे और उन्होंने समुद्र का पानी उबालकर नमक बनाना शुरू कर दिया। यह कानून का उल्लंघन था। यहीं से अवज्ञा आंदोलन शुरू होता है। यह आंदोलन असहयोग के आंदोलन के मुकाबले किस तरह अलग था? इस बार लोगों ने न केवल अंग्रेजों का सहयोग न करने के लिए बल्कि औपनिवेशिक कानूनों का उल्लंघन करने के लिए आह्वान किया जाने लगा। देश के विभिन्न भागों में हजारों लोगों ने नमक कान तोड़ा और सरकारी नमक कारखानों के सामने प्रदर्शन किया। घटनाओं से चिंतित औपनिवेशिक सरकार कांग्रेसी नेताओं को गिरफ्तार करने लगी। बहुत सारे स्थानों पर हिंसक टकराव हुए। अप्रैल 1930 में जब महात्मा गांधी के समर्पित साथी अब्दुल गफ्फार खान को गिरफ्तार किया गया तो सैन्य भीड़ सशस्त्र बख्तरबंद गाड़ियों एवं पुलिसों की गोलियों का सामना करते हुए सड़कों पर उतर आए। बहुत सारे लोग मारे गए। जब महीने भर बाद महात्मा गांधी को गिरफ्तार कर लिया गया तो शोलापुर के औद्योगिक मजदूरों ने प्रशासन का प्रतीक रेलवे स्टेशन, अदालतों, पुलिस स्टेशन पे हमले शुरू कर दिए। पहली सरकार ने निर्मम दमन का रास्ता अपनाया। शांतिपूर्ण और सत्याग्रहियों पर हमले किए गए। औरतों व बच्चों को मारा पीटा गया और लगभग 1,00,000 लोगों को गिरफ्तार किया गया। महात्मा गांधी ने एक बार फिर से आंदोलन वापस ले लिया। 5 मार्च को उन्होंने इरविन के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए। इस गांधी इरविन समझौते के जरिए गांधी जी ने लंदन में होने वाली दूसरी गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लेने में अपनी सहमति व्यक्त की। मैं यहाँ आपको याद दिला दूँ कि जो पहली गोलमेज सम्मेलन को कांग्रेस ने बहिष्कार किया था, इसके पहले राजनीतिक कैदियों को रिहा करने के लिए सरकार राजी हो गई थी। दिसंबर 1931 में सम्मेलन के लिए गांधी जी को लंदन जाना पड़ा। यह वार्ता बीच में ही टूट गई, इसीलिए गांधी जी को वहां से निराश होकर वापस लौटना पड़ा। यहां आके उन्होंने पाया कि सरकार ने नए सिरे से दमन शुरू कर दिया है। अब्दुल गफ्फार खान और जवाहरलाल नेहरू दोनों ही जेल में थे। कांग्रेस को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया था। सभाओं, प्रदर्शनों और बहिष्कार जैसी गतिविधियों को रोकने के लिए सख्त कदम उठाए गए। भारी आकांक्षाओं के बीच महात्मा गांधी ने फिर एक बार सविनय आंदोलन शुरू किया। साल भर तक आंदोलन चला, लेकिन 1934 तक आते आते आंदोलन की गति मंद होने लगी। उधर नेताजी सुभाष चंद्र बोस आओ आओ तुम्हें सुनाए गाथा उस तूफान की,
देश की खातिर जिसने की परवाह नहीं की जान की। आओ आओ तुम्हें सुनाएं गाथा उस तूफान की, देश की खातिर जिसने की परवाह नहीं की जान की। बावजूद भी अंग्रेजों की नौकरी करने को तैयार नहीं थी। वह 23 अप्रैल 1921 में अपनी नौकरी से रिजाइन कर भारत लौट आए। भारत आने पर वे सबसे पहले गांधी जी से मिले। गांधी जी ने उन्हें देश बंधु चितरंजन दास से मिलने को कहा। कलकत्ता जाकर नेताजी ने चितरंजन दास को अपना मार्गदर्शक बना लिया और समाचार पत्र फॉरवर्ड के एडिटर के रूप में भी काम किया। उसी वर्ष दिसंबर में अंग्रेजी सरकार द्वारा नेताजी को पहली बार अरेस्ट किया गया जब प्रिंस ऑफ वेल्स आने वाले थे। उसी समय प्रियरदास की पत्नी विधवा बहन और उनकी भतीजी को गिरफ्तार किया गया था। इस पर गांधी जी ने कहा था कि इन तीनों महिलाओं को गिरफ्तार करके अंग्रेज़ों ने बड़ी बहादुरी का काम किया है, इससे हमारे देश की महिलाओं को स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने की प्रेरणा मिलेगी। 1925 से 1927 तक नेताजी को म्यांमार डिपोर्ट कर दिया गया। 1927 में जब नेताजी म्यांमार से वापस आए तो देशबंधु चितरंजन दास की मृत्यु हो चुकी थी और बंगाल कांग्रेस का प्रेसिडेंट सुभाष चंद्र बोस को बना दिया गया। 1938 में जब उन्हें ऑल इंडिया कांग्रेस के प्रेसिडेंट के रूप में चुना गया तो उन्होंने कहा था कि दुनिया के बहुत सारे देश भारत के पक्ष में हैं और ये डायरेक्ट एक्शन लेने का सही समय है। कांग्रेस के अध्यक्ष के पद पर रहने के दौरान उनका मतभेद 1935 के एक्ट के संघीय मुद्दे पर गांधीवादी वामपंथी कांग्रेसियों के साथ हो गया। यह महात्मा गांधी समर्थित कांग्रेस के सभापति के पद के प्रत्याशी पट्टाभी सीतारमैया को हराकर उन्होंने 1939 में कांग्रेस के सभापति के पद को पुनः निर्वाचित किया। गांधी द्वारा उनके खिलाफ चलाए गए असहयोग की नीति से तंग आकर उन्होंने इस पत्र को त्याग पत्र दे दिया। इस विपरीत परिस्थिति में सबसे अधिक सहयोग उन्हें अपने छोटे भाई शरद चंद्र बोस तथा रविंद्रनाथ टैगोर से मिला। टैगोर सुभाष चंद्र बोस को देश नेता के रूप में मानते थे और टैगोर का कहना था कि सुभाष की यह आशिक हार इन्हें हमेशा के लिए विजयी बनाएगी।
2 जुलाई 1940 को सुभाष चंद्र बोस 11वीं बार गिरफ्तार किए गए। 10 दिनों तक आमरण अनशन पर बैठे सुभाष चंद्र बोस को 5 दिसंबर 1940 को घर भेज दिया गया। जैसे ही उनके स्वास्थ्य में सुधार आया उनको पुनः जेल में डाल दिया गया। 16 से 17 जनवरी 1941 को सुभाष चंद्र बोस को एक निश्चित योजना के तहत यहाँ से निकाला गया और वे अपने कलकत्ता में स्थित एलिगन रोड आवास से अपने भतीजे सुशील बोस के साथ वहाँ से गोमो तक निकले और वहाँ से अंततः जर्मनी पहुँच गए। यूरोप जाने के पीछे सुभाष चंद्र बोस का उद्देश्य ये था कि वह ब्रिटिश इंडियन आर्मी के युद्धबंधक बनाए गए सेनाओं के साथ संपर्क स्थापित करना चाहते थे, क्योंकि उनका मानना यह था कि अगर भारत से ब्रिटिश साम्राज्य को हटाना है तो भारतीय सेनाओं की वफादारी को तोड़ना होगा। जर्मनी द्वारा सोवियत संघ पर आक्रमण करने से सुभाष चंद्र बोस की उत्तर पश्चिम दिशा से भारत में चल रहे स्वतंत्रता आंदोलन को दी जाने वाली योजना बीच में ही खत्म हो गई। इसके बाद ये 90 दिनों तक जलमार्ग यात्रा करके दक्षिण पूर्व एशिया पहुंचे। मित्रों, यहाँ एक बात जान लेना बहुत आवश्यक है कि जिस तरह से गांधी और सुभाष को आजकल पेश किया जाता है, जैसे वो तो बिल्कुल इस तरह से दो अलग अलग पोल हो के जैसे इकट्ठे चल ही नहीं सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं थी। ये बात समझना बहुत आवश्यक है कि दोनों में एक दूसरे के प्रति आदर था, सम्मान था, हालांकि आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस थे, लेकिन उस समय की कांग्रेस की यही विशेषता थी। कांग्रेस के अंदर एक्सट्रीम अलग अलग विचारों वाले व्यक्ति भी साथ मिलके उस समय चल सकते थे, एक मकसद के लिए वो चल सकते थे। ये बात सही है कि 1938 में जब नेताजी ऑल इंडिया कांग्रेस के प्रेसिडेंट चुने गए और उन्होंने डायरेक्ट एक्शन को एडवोकेट किया, गांधी इससे सहमत नहीं थे। गांधी आज़ादी चाहते थे, गांधी भी अंग्रेजों को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे, लेकिन दोनों का संघर्ष करने का तरीका अलग था। फिर भी दोनों एक दूसरे को अपना कंप्लीमेंट्री मानते थे। उस समय की कांग्रेस में जिक्र किया जाता है कि बिल्कुल लेफ्ट विंग और राइट विंग हो चुके थे। यहां फिर से ये बात समझने वाली है कि आजकल लेफ्ट विंग और राइट विंग को जिस पर्सपेक्टिव में देखा जाता है, ये वो लेफ्ट विंग और राइट विंग नहीं था। यानी कि दोनों तरह के नेताओं में, जिसमें लेफ्ट विंग में राममनोहर लोहिया, जयप्रकाश, आचार्य नरेंद्र देव, खुद सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, आपको आश्चर्य होगा, ये सारे लेफ्ट विंग के नेता गिने जाते थे। जबकि राइट विंग में अगर हम बात करें तो राजेंद्र प्रसाद, मोरारजी देसाई, सरदार पटेल, आप कहोगे गांधी कहाँ थे, गांधी लेफ्ट और राइट के ठीक बीच में, ये दोनों का मिश्रण चाहते थे। गांधी जी बोलते भी हैं एक बार कि वो ट्रस्टीशिप वाला सिद्धांत जिसके तहत वो कहते हैं कि बिल्कुल हमें उद्योगपति तो चाहिए, लेकिन उद्योगपतियों से प्रार्थना करेंगे कि अपनी आवश्यकता के जितना आप अपने पास रखिए और बाकी राष्ट्र के नाम छोड़िए। तभी तो गांधी जी कहते हैं कि बाकी सब धरती गोपाल की। गांधी बहुत अच्छे से कान्हा जी और राम जी के मानने वाले भी थे, इसीलिए उन्होंने इस बात का जिक्र किया। देखिए, ये जो दोनों विंग थी, लेफ्ट विंग और राइट विंग जिसका जिक्र करते हैं, उनमें लिबर्टी, सेकुलरिज्म, फ्रेटर्निटी, इक्वेलिटी को मानने वाले दोनों विंग थी। फिर आप कहोगे डिफरेंस कहाँ था, तो डिफरेंस केवल इकोनॉमिक्स पे डिफरेंसेस थे। इकोनॉमिकली भारत को आगे कैसे बढ़ना है,
डिफरेंसेस केवल यहाँ थे, लेफ्ट विंग पूरी तरह से एक सोशलिस्ट समाज चाहती थी और राइट विंग ये चाहती थी कि पहले वेल्थ क्रिएट कर ले और फिर उसके डिस्ट्रीब्यूशन को हम देख लेंगे। दोस्तों 1939 में ये बात सही है कि ये डिफरेंसेस पीक पर थे और गांधी नहीं चाहते थे कि सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष बने। जब इलेक्शन हुआ तो हम सबको पता है कि बोस को 1575 और सीतारमैया को 1376 वोट मिले और इस तरह से गांधी के जो समर्थित कैंडिडेट थे सीतारमैया वो हार गए। इसके बावजूद सुभाष जी ने गांधी समर्थक अपनी कैबिनेट में शामिल की। ये थी सुंदरता दोनों के बीच की। हालांकि जब हम आगे बात करते हैं तो निश्चित रूप से डिफरेंसेस बढ़े और जब मास रेजिग्नेशन हुआ तो फिर अब लग गया सुभाष जी को कि कांग्रेस में अब चल पाना मुश्किल है, क्योंकि प्रेसिडेंट क्या करेगा जब कार्यकारिणी ही नहीं है। तो फिर 22 जून 1939 को उन्होंने ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक बना दिया और इस तरह से वो कांग्रेस से अलग हो गए। देखिए नेताजी और गांधी जी एक दूसरे के किस तरह से कंप्लीमेंट्री थे। सुभाष जी ने एक जगह कहा है कि गांधी जी अगर अपने तरीके से ला सकते हैं आज़ादी तो बहुत अच्छी बात, अगर चूक होगी तो फिर हम हमारे तरीके से लाएंगे। उसके अलावा क्विट इंडिया मूवमेंट में सुभाष 1942 में भारत में नहीं थे, 1941 में वो फेमस एस्केप वो यहां से जा चुके, लेकिन वो आजाद हिंद रेडियो पर अपना बयान जारी करते हैं और वो ये कहते हैं कि क्विट इंडिया मूवमेंट के समय गांधी से पूरा देश जुड़ चुका है और ये आंदोलन अब अंग्रेजों को भगाकर मानेगा। इससे आप अंदाजा लगाइए कि सुभाष कितना समर्थन करते थे गांधी का। और वहीं पर गांधी जी 1941 में उस फेमस एस्केप के बारे में बोले थे कि अंग्रेज सरकार हिल गई है जिस तरह से नेताजी सुभाष यहां से गए हैं। देखिए इसके अलावा एक बात का और अंदाजा लगाइए कि जो ब्रिगेड बनाई आजाद हिंद फौज की, उस 3 ब्रिगेड के नाम रखे गए नेहरू, गांधी और मौलाना। तो इससे नहीं लगता आपको कि नेताजी कितना ज्यादा सम्मान करते थे इन लोगों का। और आजकल तो हम इस तरह से राजनीति होते हुए देखते हैं जैसे एक दूसरे को बिल्कुल फूटी आंख ना बहाता हो। 1944 में नेताजी ने ही गांधी को फादर ऑफ नेशन कहा था। और क्या आप सभी को याद है कि गांधी ने नेताजी के लिए क्या यूज किया था, कौन सा शब्द? जी हां, प्रिंस ऑफ पैट्रियट्स, प्रिंस ऑफ पैट्रियट्स। तो ये थी दोनों के बीच की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग। मेरी पूरी उम्मीद है कि इन सारी बातों पर ध्यान देने के बाद आप आजकल की जो गंदी पॉलिटिक्स है उसका हिस्सा नहीं बनोगे और आप ये अब समझ गए होंगे कि दोनों के रास्ते अलग थे लेकिन फिर भी दोनों एक दूसरे को कंप्लीमेंट्री मानते थे। आजकल जो समाज को इस समय बांटना चाहते हैं गांधी और सुभाष के नाम पे, उनके लिए बहुत ही सुंदर सा एक गीत पीयूष लेकर के आए हैं। आइए पीयूष का वो गीत सुन लेते हैं, शायद वो सारे भी फिर देश को बांटेंगे नहीं इस तरह से। आपस का झगड़ा छोड़ो, हम सब का नाता समझो,
दलगत बातों को छोड़ो, स्वतंत्रता के प्रहरी हो रात तहरियो, रात तहरियो, आपस में प्रेम करो रात तहरियो, मेरे रात तहरियो, आपस में प्रेम करो रात तहरियो, व्यक्तिगत लालच छोड़ो द्वेष कदा मन छोड़ो, लक्ष्य एक को जोड़ो, स्वतंत्रता के प्रहरी हो देश प्रेमियों, आपस में प्रेम करो राष्ट्र प्रहरियों, मेरे राष्ट्र प्रहरियों, आपस में प्रेम करो राष्ट्र प्रहरियों। हमें अपना खून बहाना है, हमें कुर्बानी उठाना है, सब रुकावटें का सामना करना है, आप ही ये काम करते हैं। इस बात के लिए हम सारी हम सब प्लान हमारे हाथ में यहाँ है क्या? हमारे रास्ते में आएगी खूब क्या तकलीफें? देखो भारत भूमि हम सबकी माता है, माता जंजीरों में क्या तुमको भाता है, पंथर जल में लड़ बैठे आंदोलन कौन संभालेगा, फूट डालने की रीति पे दुश्मन राज संभालेगा, कुछ तो जतन करो मेरे राष्ट्र प्रहरियों, स्वराज में ध्यान धरो राष्ट्र प्रहरियों, मेरे देश प्रेमियों, आपस में प्रेम करो देश प्रेमियों। स्वराज क्रांति में पंथ न तुम भूलो, अभी भाई मेरे तुम देश की सुध ले लो, हो जाता है अहद देश का दल और धर्म की टोली से, मकसद पूरा हो नहीं सकता बिन जन गण मन बोली के, साथियों संगठित रहो जनतंत्र प्रहरियों, स्वराज में ध्यान धरो रात प्रहरियों, मेरे देश प्रेमियों, आपस में प्रेम करो रात प्रहरियों। देखो अपनापन वो कहलाता है, अपना अपना को कभी न सताता है, कौन हो तुम और कहाँ से आए, क्यों हमको बतलाते हो, देश में ही रह करके हमारे हमको आंख दिखाते हो, तिरंगी और शर्म करो
जनतंत्र प्रहरियों स्वराज में ध्यान धरो राष्ट्र प्रहरियों मेरे देश के नियों आपस में प्रेम करो राष्ट्र प्रहरियों जनतंत्र प्रहरियों स्वराज में ध्यान धरो राष्ट्र प्रहरियों Thank you.